देख सकते हैं चिकन अभी पकड़ेगा। चिकन पकड़ने वाला है। देखिए कस्टमर आया है, एक कस्टमर को मुर्गी देगा। ये कस्टमर को मुर्गी दे रहे हैं। देखिए 1 किलो 950, 1 किलो 950 ग्राम है। देखिए अभी पानी पिला रहा है, उसको कटिंग करेगा। देखिए ये अभी भी हिल रहा है, देख सकते हैं कट किया है। एक कस्टमर आया है। और लीवर अंगूठो कलीजा है, इसको क्या बोलते हैं आप लोग कमेंट में ज़रूर बोलिए, ठीक है। देखिए अभी मुर्गी उठाएगा, उसको सीलेगा, उसका बाद कटिंग करेगा। देखिए मर गया, अभी इसको कटिंग करेगा, देख सकता है। पहले सिलने दो, उसका बाद कटिंग करेगा। आप लोग देखिए फिर इसको सफाई करेगा। देखिए इसका सफाई करेगा अच्छा तरीक़ा से। टाइम लगता है इसको सिलने में, थोड़ा टाइम लग जाता है। हो गया, अभी इसको कारी कटिंग करेगा, कारी पीस देख सकते हैं। देखो बुरी लगन है, देखिए इसका कंप्लीट हो गया, कटिंग करके कंप्लीट हो गया। अभी कस्टमर को दे सकते हैं, कस्टमर को देगा अभी। देखिए हो गया है, खबर भी रखता है सामने बस।